एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप भी सब ठीक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और देखिए, बस रमजान शरीफ में बात कमी हो रही, मेरी वीडियो भी ऐसी जा रही है, मेरी हल्की फुल्की सी बस, क्योंकि पूरा हो नहीं पाता। कुरान शरीफ पढ़ती हूँ, नमाज पढ़ती हूँ, बस इसी में रहती हूँ कि मुझे थोड़ा नींद सी भी आ जाती है, दिन में लेट जाती हूँ, तो इसलिए बस मैं आज आपके पास लेके आई हूँ दो तरह के नुस्खे, तो वो बताऊंगी मैं आपको कि वो हैं किस चीज़ के लिए। तो देखिए, मैं आज आपको बताऊंगी नुस्खे। वो जो मैं दवा बताऊंगी, इतनी अच्छी दवाएं हैं, बहुत ही हल्की फुल्की सी मामूली सी हैं, लेकिन असरदार इतनी है कि आपको बहुत फायदा होगा। और जैसे ये कैल्शियम होता है, जैसे ये नाखून भूनने लगते हैं किसी चीज़ में, ऐसे करो तो अटकने लगते हैं, तो वो भी नहीं अटकते। और क्या कहते हैं, किसी को अगर बीपी हाई हो या पेट में घबराहट हो, कुछ भी हो उसको, क्योंकि मैं खुद खाती हूँ वो दवा, तो मैं आपको बताऊंगी। वो है बिल्कुल ना के बराबर है, उनमें बहुत कैल्शियम बहुत है। तो इसलिए ना वो पकाने की है, बस मैं तो ऐसे ही खा लेती हूँ, थोड़ा सा लिया और खा लिया। क्योंकि पकाओ, उसका पानी पियो, छानो, एक औरत को एक झंझट ही नजर आता है, क्योंकि भाई हो नहीं पाता। और सब काम कर लेती है एक लेडी, अपने लिए नहीं कुछ भी कर पाती। तो इसलिए तो बस मैं तो ऐसे ही बताती हूँ, जिसको बताती हूँ फायदा होता है, तो मैं इसलिए आज आपको भी बताऊंगी। और करना आप। और उस दवा में बहुत ज़्यादा असर है, बहुत ही ज़्यादा असर है, मैं तो बताती हूँ। देखिए, अब तो रमजान शरीफ है, और रमजान के बाद में भी एक टाइम फिक्स कर लेना आप इसका। और ये बिल्कुल मामूली सी चीज़ है, तो इसका एक टाइम फिक्स कर लेना, ताज़े पानी के साथ इसको खाना। देखो, आपको होगा क्या लिए बैठी है। देखिए, ये है मेरे पास, ये तो हो गई मेथी, दाने वाली मेथी हो गई ये है दाने वाली मेथी। और ये हो गई अजवाइन। अजवाइन तो सभी घरों में पाई जाती है, अब किचन में दोनों ही चीज़ें किचन में से ही मिल जाती हैं। तो इनका इतना अच्छा है, क्योंकि हमें पता नहीं होता, बहुत सी बार ऐसा होता है कि हमें पता ही नहीं होता क्या चीज़ किस चीज़ में काम करती है। तो इसलिए मैं बता रही हूँ आपको कि आप इसको बिल्कुल अपना मामूल बना लो। एक टाइम रख लेना कि किस टाइम, मैं तो सुबह को नाश्ते के बाद लेती हूँ इसको। और अपना पूरा दिन बिल्कुल फिट रहूँगी, भूख भी लगती है, और वज़न को भी मतलब ऐसा हो जाए कि इंसान लिमिट से ज़्यादा नहीं खाता, और बस अपना खाएगा भी और वो हजम भी अच्छे से होगा। बहुत ही अच्छा है। तो देखो, इसकी मिकदार बताऊंगी मैं आपको कितनी लेनी है। जैसे अब हमने ये ली है, तो इस हिसाब से ले लो, मैं तो देसी तरीके से बता रही हूँ आपको, बिल्कुल देसी तरीके से। और इतनी ही ये ले लो, दोनों चीज़ें हो गई ये इतनी इतनी। अब हमने इनको ऐसे कर लिया, तो ताज़ा पानी ले लिया हमने, और ताज़े पानी से इसको खा ली। ये इतनी अच्छी चीज़ है, देखना फ़ायदा होगा, और मुझे कमेंट में बताना कि फ़ायदा हुआ या नहीं हुआ। इंशाल्लाह फ़ायदा होगा इसको खाने से। तो चलिए, अब मैं आपको फिर एक और नुस्खा दिखाऊंगी। और देखिए, एक और नुस्खा बताऊंगी, डब्बा है वो हम दर्द वालों का। जैसे आजकल ये रोज़े रख रहे हैं, वैसे भी मौसम ऐसा हो रहा, कभी ठंडा कभी गर्म, तो गले में ऐसा हो जाता है कि कफ की शिकायत रहती है ऐसे करते रहो, बहुत खांसी भी हो रही, नज़ला भी बहुत हो रहा। तो मैं बहुत दिनों से, मतलब मेरा इतना आजमाया हुआ है ये, जो मैं आपको बताने जा रही हूँ, इंशाल्लाह करना। और नज़ला तो बिल्कुल रहने का नहीं, मेरी नवासी को नज़ला इतना रहता था कि डॉक्टर उसको कहते थे नमूनिया हो गया, नमूनिया हो गया। लेकिन वो नमूनिया नहीं होता, वो जो है वो कफ जो है ना अपना ज़्यादा वो कर लेता है, तो वो कफ की वजह से उसको हो जाया था। फिर मैंने कहा, सभी दवाएं मैंने कराई उसकी देसी, लेकिन फिर मैंने कहा अपनी गुड़िया को, मैंने कहा तुम इसको ये दो, तो वो उसको ये देती है। देखो, ये है एक मामूली सा डब्बा, ये हमदर्द वालों का है। ये इसका नाम है हमदर्द वालों का लहू तो शफिस्ता ख्याल शंबर। ये देख लेना अच्छे से, देखो, लहू तो शफिस्ता ख्याल शंबर है इसका नाम। और ये देखो, ऐसा होता है अंदर से भी, लहू तो शफिस्ता ख्याल शंबर। अब इसका क्या करेंगे आप, कि जैसे हमने ये ले लिया थोड़ा सा, बहुत तेज पानी ले करके, पानी को खौला कर थोड़ा सा आधा कप पानी ले लिया हमने तेज तेज। और फिर बच्चा है तो उसको आधा चम्मच से कम दे दो, घोल के मिला के चाय की तरह पिला दो। और बड़ा अगर है तो आधा चम्मच ले लीजिए, आधा चम्मच लेकर उसको तेज तेज पानी में मिला के चाय की तरह पिए इसको। इंशाअल्लाह बिल्कुल सफाई हो जाएगी, कफ नहीं रहने का बिल्कुल भी। बहुत अच्छा है ये, मंगाना। जैसे आजकल मौसम के हिसाब से सबको हो रहा है परेशानी, सभी को चल रही है, ये रहने की नहीं, छोड़ने का नहीं है बिल्कुल भी। और आप लोग मुझे दुआ दोगे, और मुझे करके कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि क्या फ़ायदा हुआ इसको करने के बाद में। तो चलिए, देखें, आपको भी इंशाल्लाह फ़ायदा होगा। और फिर इसके बाद में अगर आपको मेरा छोटा सा वीडियो पसंद आए, तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, और बेल आइकन को भी प्रेस करें, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।
तो फिर इंशाल्लाह फिर लेके आऊँगी कोई और नया सा नुस्खा आपके लिए। तो चलिए इजाज़त चाहूँगी अब आपसे।